क्या आप जानते हैं, भेड़िया दुनिया का एकमात्र जानवर है जिसे हम पल नहीं सकते। भेड़ियों की सूंघने की क्षमता भी किसी जासूसी कुत्ते से ज्यादा तेज होती है। वे लगभग 6 मील दूर तक सूंघ सकते हैं। भेड़ियों के बच्चे, को पप्स कहा जाता है, वह मात्र 4 महीने की उम्र में ही शिकार का पीछा करना सीख जाते हैं। भेड़ियों का झुंड 2 से लेकर 30 तक हो सकता है। ऐसा कहा जाता है कि एक भूखा भेड़िया एक बार में करीब 10 किलो मांस खा सकता है। भेड़ियों की प्रजातियों में केवल लाल भेड़िए ही ऐसे हैं जो अपना बिल नहीं बनाते हैं। शेर को भले ही जंगल का राजा कहा जाता है, लेकिन जंगल में एक ऐसा जानवर भी है जिससे शेर भी डरता है, और वह है भेड़िए। सर्दियों के समय भेड़ियों का फर सफ़ेद हो जाता है, जबकि गर्मियों में उनका फर भूरा या काला हो जाता है। भेड़िए सामाजिक प्राणी होते हैं। ऐसे में वह अकेले रहना पसंद नहीं करते। भेड़िए लगभग 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ सकते हैं। भेड़िए अपने शिकार को लगभग 1.5 किलोमीटर की दूरी से ही सूंघ लेते हैं। भेड़िए लोमड़ियों को मार सकते हैं, लेकिन वे उन्हें खाते नहीं हैं।